ये आवाज जंगल में आपकी जान ले सकती है। सबसे पहले अगर आप जंगल में पानी की तलाश में नदी के पास पानी पी रहे हो और तभी आपको ये आवाज सुनाई दे तो वहाँ से दूर हो जाओ, क्योंकि ये एक भूखे क्रोकोडाइल की आवाज थी। नेक्स्ट, जब आप घने जंगल में चलते चलते थक के एक पेड़ के नीचे बैठे हो और तभी आपको ये आवाज सुनाई दे तो समझ लो आपका शिकार जल्द होने वाला है, क्योंकि ये एक भूखे बियर की आवाज थी जो आपके आसपास था। नेक्स्ट, ये आवाज सुन के तो आपकी दिल की धड़कन 200 की स्पीड में धड़कने लगेगी, क्योंकि ये आवाज दुनिया की सबसे बड़ी छिपकली कोमोडो ड्रैगन की थी। तो बताओ इनमें से सबसे खतरनाक आवाज कौन सी लगी।